वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल हेल्प एम के। आज आप लोगों को दिखाएंगे कंट्रोलर का कनेक्शन, कैसे कंट्रोलर का कनेक्शन करता है। ये इलेक्ट्रिक साइकिल का कंट्रोलर है। ये कनेक्शन बता देंगे कौन सा कलर का कहाँ पर लगता है और कौन सा होल्डर कहाँ पर लगता है। ये जो कनेक्टर पिन है, आज डिटेल्स कनेक्शन के बारे में बताएंगे। 250 वाट मोटर में सेम कनेक्शन है और 350 वाट मोटर पर भी सेम कनेक्शन है। तो आप देख सकते हैं ये 24 वोल्ट 350 वाट का कंट्रोलर है। 350 वाट मोटर पर लगता है ये कंट्रोलर। तो कनेक्शन